हाय एवरीवन, स्वागत है हमारे फिर से एक नए वीडियो पे। सो गाइस, आज बात करेंगे फ़नी साउंड इफ़ेक्ट को कैसे डाउनलोड करें। दोस्तों, कुछ फ़नी साउंड इफ़ेक्ट को मैं सुनाता हूँ। दो ये है और तीसरा ये है और तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना सारा साउंड इफेक्ट है। तो मैं बोलूँगा दोस्तों आज कि इसको डाउनलोड कैसे करेंगे। तो इसको डाउनलोड करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और लाइक और अच्छा सा कमेंट कर दीजिए दोस्तों। तो मैं चलता हूँ सीधा मोबाइल के स्क्रीन। फाइनली हम मोबाइल स्क्रीन पर आ गए हैं और मोबाइल स्क्रीन आने के बाद हम चलेंगे अपना गूगल क्रोम। फाइनली हम मोबाइल स्क्रीन पर आ गए हैं और मोबाइल स्क्रीन आने के बाद हम चलेंगे अपना गूगल क्रोम में। फाइनली अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ गए और स्क्रीन पे आने के बाद सीधा चलेंगे अपने गूगल क्रोम में। तो फाइनली मैं गूगल क्रोम में क्लिक कर दिया और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सर्च करना है माई इंस्टेंस। तो हमने लिख दिया माई। देखिए यहाँ पे 3 नंबर पे आ गया माई इंस्टेंस। तो इस पर क्लिक करके ये पहली वाली वेबसाइट, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद देखो दोस्तों माई इंस्टेंस का पूरा प्रोफाइल खुल गया। अब यहाँ से फ़नी साउंड इफेक्ट को चेक करके डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो मैं पहला चालू करता हूँ, ये रेड वाला बटन है, इस पर क्लिक करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह का। अब दूसरा, अब ये फा का है, देखिए ये तीसरा वाला। तो ऐसा बहुत सारा है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं। और आप यहाँ से डाउनलोड करके आपने आराम से इंस्टाग्राम रील्स, फेसबुक रील्स में अब एडिट करके बना सकते हैं आप। तो दोस्तों इसको डाउनलोड करने के लिए सीधा यहाँ शेयर वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप जैसे भी डाउनलोड करते हैं वैसे डाउनलोड कर लेंगे। तो फाइनली दोस्तों आज के लिए इतना ही। तब तक के लिए बाय बाय और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।